Important thing for the film. So ఒక సినిమా తీయాలంటే సౌండ్ ప్రాముఖ్యత ఎక్కువగా ఉంటుంది. एक पिक्चर शूटिंग खत्म होने के बाद साउंड इफेक्ट्स के लिए आना, मगर पिक्चर शूटिंग साउंड इफेक्ट्स एक ही साथ नहीं होता है. సినిమా షూటింగ్ అయిపోయిన తర్వాత సౌండ్ ఎఫెక్ట్స్ కి రావాలి, కానీ సినిమా షూటింగ్ సౌండ్ ఎఫెక్ట్స్ ఒకేసారి కావు. Now we are in sound stage. Mr. Jack Foley is a sound technician who invented sound effects for the films through these instruments. Jack Foley అనే శాస్త్రవేత్త సినిమాల్లో సౌండ్ ఎఫెక్ట్స్ ని కనుక్కున్నాడు. Before that, I am going to play some of the instruments on the stage over here. आप सिर्फ यही बोलना है किस जैसा आवाज अब सुन रहे ये instruments है. Very simple. Tell me first, which sound is this? Thunder, बिजली, उरुमुलंडी. बोल सकते ये कौन सा आवाज है? It is very very simple. Okay. Rain, बारिश, वर्षा, वो भी रेत से. बोल सकते ये कौन सा आवाज है? पॉपर्स, घोड़े का, वो भी नारियल का टुकड़ों से. हम लोग यही स्टेज के ऊपर एक छोटा सा डेमो किया है. After watching this, you will get the perfect picture. चोर चोर नहीं, चोर मेरा बैग, चोर चोर कोई है, प्लीज somebody help me. चोर मेरा बैग लेके भाग रहा है. चोर Without sound. You're back. Thank you. Very simple. ऐसा भी हीरो बन सकता है. See man. Now I want to add the sounds for my film. For add the sounds I need 4 technicians from your side. आप में से कोई भी आ सकते हैं 8 साल से लेकर 80 साल तक. नहीं 4 चाहिए, 4 चाहिए, 40 नहीं. 1 2 3 4. Thank you very very much. मैं आपको दूसरा फिल्म में ले लूँ. बहुत डिमांड है मेरा फिल्म को. जी सर, आपका नाम सर? प्रत्येक जी. आइए, ये हवा का आवाज है. पैर यार रखना, इसको ऐसे ही करना. जी सर, आप यही स्पीड करना सर, यही स्पीड मेंटेन करना. फिल्म में हमको इतना ही हवा दिया है. What's your name sir? सूर्या. सूर्या. All this gloves like this with your right hand. ऐसा पकड़ना है, ये राइट हैंड से. ध्यान से सुनिए सर. हमारा सिक्योरिटी साहब को बैंक रॉबर्स बहुत मार के पैसा लेके जाता है. सीन वहां देखना, जब उधर फाइटिंग शुरू होते हैं ना, तब ये ग्लव्स ऐसे ही पकड़ के इसका ऊपर मारना है. मारो से और जोर से, जोर से. एक्सेलेंट सर, यही ताकत मेंटेन करना है. You become hero. Your name? शिवानी. शिवानी मिक्सी के पास. आपका नाम? सर्वज्ञ. सर्वज्ञ, प्लीज कम. आपका काम सिर्फ 1 ही सेकंड का रहता है भैया, वो भी पिक्चर एंडिंग में. ठीक है, हमारा इंस्पेक्टर है ना फिल्म में, वो गन लेके रॉबर्स को शूट कर देता है. वो सीन आप ये टीवी में देखना है. जब इंस्पेक्टर गन शूट करते हैं ना, तब ये लेना, ऐसा मारना. समझ में आया ना? कंफ्यूज होकर टीवी को मत मारो. दिस इज बाइक रेसिंग साउंड. ऐसा करने का मैं स्टार्ट बोलूंगा तभी करना है. उसे चटनी भी बना सकता है. Oh my god. सर्वज्ञ, आप बैठ जाओ. आपका काम एकदम एंडिंग में है. ध्यान से पिक्चर देखिए. बाइक स्टार्ट. फैंटास्टिक. बाइक चलते रहना, हवा चलते रहना सर. कीप गोइंग. रुकना नहीं, रुकना नहीं. There they are. फैंटास्टिक. जब तक ये फिल्म चलता है तब तक हवा और मिक्सी चलते रहना. ये काम आप सबको लगभग 5 बजे तक रहेगा. फिल्मों में छोटा मोटा आवाज के लिए इसी तरह से साउंड इफेक्ट्स को ऐड करना है. शिवानी, गाड़ी अप डाउन करो. अप डाउन. हाँ, अप डाउन, अप डाउन. लाइक दैट एग्जैक्टली. Oh my god. आज से किसी फिल्म में बाइक रेसिंग का आवाज सुनाई दिए तो बस समझ लीजिए वो चटनी बनाने का मिक्सी बोल के. मगर दोस्तों, तालियां तो बनते हैं हमारे टेक्नीशियंस के लिए. They are trying to give the best. Keep going. सर, आप थोड़ा हवा का स्पीड बढ़ाना सर. एक्सेलेंट. शिवानी, यू आर डूइंग एक्सेलेंट. मेंटेन दैट स्पीड. ओके, जाने के टाइम में आपका मोबाइल नंबर भी देके जाओ. सेकंड फिल्म के लिए बुलाऊंगा आपको. Oh my god.
हर एक फिल्म 70% शूटिंग के ऊपर डिपेंड रहे तो रिमेनिंग 30% डिपेंड्स ऑन द साउंड इफेक्ट्स एंड ऑल्सो डबिंग. सर्वज्ञ, बी रेडी, टेक द पोजीशन. खतरनाक लगा ये. मैं शूट बोलूंगा तभी मारना भैया, बीच में मत मारो, गन में एक ही बुलेट है. थोड़ा हवा का स्पीड चाहिए. शिवानी, अप डाउन अप डाउन अप डाउन. एक्सीलेंट शूट. Fantastic. What a timing, really. Thank you all. Thank you very, very much.